हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका फिर एक नए ब्लॉग में। दोस्तों अभी मैं हूँ इंदौर हाईवे पे। तो कल आया था मैं इंदौर यहाँ पे बस से, और मेरे साथ है राजकुमार भाई। तो हम दोनों जा रहे हैं भोपाल। तो हमें ये ट्रैक्टर लेके जाना है इंदौर से भोपाल के लिए। दोस्तों बस यही ट्रैक्टर के साथ आज की जर्नी है मेरी, और बस इसको आज देखते हैं कितनी देर में पहुँचता है ये ट्रैक्टर। तो दोस्तों अभी 10:30 बज रहे हैं सुबह के। तो अभी देखते हैं कितने बजे हम भोपाल पहुंचते हैं, कितना क्या टाइम लगता है। और तो दोस्तों आप में हमारे साथ बने रहिए, आपको दिखाते हैं आज की जर्नी हमारे साथ कैसी रहती है, क्या रहती है। और कल मैं 11 बजे के आसपास आया था रात में इंदौर, और मेरे को ये मेरा दोस्त पिकअप करने के लिए नहीं आ पाया, क्योंकि पता नहीं इसकी कोई प्रॉब्लम थी, इसलिए मैं ऑटो करके गया था वहाँ पे रात में रूम पे। तो अभी हम और आपको आगे बताते हैं। ये देख सकते हो आप, इधर एयरपोर्ट का बोलता है इंदौर एयरपोर्ट, और ये हाईवे चल रहा है इंदौर का। और चलिए आपको दिखाते हैं फिर क्या सीन है। Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. Through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go.
दोस्तों अभी रुके हैं हम ढाबा पे खाना खाने के लिए, और ये ट्रैक्टर खड़ा कर दिया है यहाँ पे। हमारे राजकुमार भाई खाने पे ऑर्डर देने के लिए गए हैं, तो ऑर्डर लग चुका है। अब देखते हैं, खाते हैं और फिर निकलते हैं यहाँ से थोड़ी देर बाद। तो दोस्तों खाना खा चुके हैं पंजाबी तड़का ढाबा पे, और खाना खा के अब फ्री हो गए हैं। अब चलते हैं थोड़ा। तो दोस्तों खाना तो हो गया हमारा, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें एंड बेल आइकन को भी साथ में दबाएं। दोस्तों आ चुका हूँ मैं घर पे फ़िलहाल, और नहा के बिल्कुल रेडी हो चुका हूँ। और कल रात को मैं वीडियो ज़्यादा इसलिए नहीं बना पाया क्योंकि रात हो गई थी, तो भी लोग सही नहीं आ रहा था वीडियो, तो मैंने सोचा रहने दें। और ये पहुँचा पटेल नगर पे, तो 10 घंटे के लगभग लग चुके हैं मेरे को ट्रैक्टर लाने में। और खाना वाना भी खाया रास्ते में, तो टाइम उसमें भी चला गया कुछ। और बस ये कल की जर्नी यही रही। तो कल मैंने वीडियो नहीं डाली, सोचा कि अब रात हो गई, सुबह डालेंगे वीडियो। तो बस दोस्तों इतना ही है आज की वीडियो में। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। तो आप दोस्तों अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, और साथ ही बेल आइकन को भी दबाना।